तो गाइस हमारे पास एक न्यू बैट है। बैट बिल्कुल डैमेज्ड है कोकोनट की लकड़ में, लेकिन दोस्त एक था वो खेलता है इसी के साथ है, तो उसने बोला इसको रिपेयर करके दो अच्छे से। तो भाई कोशिश करते हैं, देखते हैं, बाकी अल्लाह खैर करेगा। आप लोग लाइक शेयर और कमेंट कर दिया करें। तो गाइस अभी कमेंट करके आप बता सकते हैं कि बैट की न्यू लुक आपको कैसी लगी। लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दिया कर रहे चैनल को, बड़ी मेहरबानी होगी आप लोगों की। जज़ाकल्लाह।